बहुत पहले एक गीत लिखा था लेकिन कभी पढ़ नहीं पाया, तो उसको आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि एक तरफा प्यार पे है ये। वैसे तो मैं मजाहिया शायर हूँ, मजाक हंसी मजाक के शायरी ज़्यादा करता हूँ, मगर ये आपके सामने रखना चाहता हूँ कि इसका शीर्षक है मोहल्ले की एक लड़की। कि मोहल्ले की एक लड़की मुझे वो जान लिखती थी, मोहल्ले की एक लड़की मुझे वो जान लिखती थी, मुझे अपने दिल का वो अरमान लिखती थी। वो रिसालों में ही रखती थी प्रेम पत्र लिखकर, वो रिसालों में ही रखती थी प्रेम पत्र लिखकर, वो अपने दिल के जज्बातों को अपने पास रखती थी। मोहल्ले की एक लड़की मुझे वो जान लिखती थी। निकलता था मैं जब भी घर के सामने उसके, निकलता था मैं जब भी घर के सामने उसके, दरवाजे पर खड़ी मेरा इस्तकबाल करती थी। और खबर थी मुझे कि वो मुझ पर ही मरती है, खबर थी मुझे कि वो मुझ पर ही मरती है, नजर मिलते ही मुझसे दिल अपना थाम लेती थी। मोहल्ले की एक लड़की मुझे वो जान लिखती थी। मिलती थी मुझसे कभी वो जो राहों में, मिलती थी मुझसे कभी वो जो राहों में, नजर नीची करके वो रास्ता काट लेती थी। अलग अंदाज था उसका मोहब्बत को जताने का, अलग अंदाज था उसका मोहब्बत को जताने का, मेरे नाम से गली के बच्चों को प्यार करती थी। मोहल्ले की एक लड़की मुझे वो जान लिखती थी। जो सखिया पूछती थी उससे कभी मेरे बारे में, जो सखिया पूछती थी उससे कभी मेरे बारे में, वो लड़की मुस्कुराकर बात को टाल देती थी। और शादी के बाद मुझे बताया उसकी बहनों ने, शादी के बाद मुझे बताया उसकी बहनों ने, वो रो रो के उस दिन मुझे ही याद करती थी। मोहल्ले की एक लड़की मुझे वो जान लिखती थी, मुझे अपने दिल का वो तो अरमान लिखती थी। और ये चार मिस्र रह के कि उसे भी मोहब्बत में बहाने बनाने आ गए, उसे भी मोहब्बत में बहाने बनाने आ गए, गांव छोड़ हम भी शहर में कमाने आ गए। और वो मेरा इसलिए भी ना हो सका शायद, वो मेरा इसलिए भी ना हो सका शायद, दोनों के बीच हैसियत के पैमाने आ गए। और चार में से हैं कि रहने की बेहतरीन जगह है औकात में रहा जाए, रहने की बेहतरीन जगह है औकात में रहा जाए, दुश्मनों से ही नहीं अपनों से भी होशियार रहा जाए। और खुद के गुनाहों का शोर इतना है खुद के ही अंदर, खुद के गुनाहों का शोर इतना है खुद के ही अंदर, बेहतर है कि दूसरे की गलतियों पर खामोश रहा जाए, बेहतर है कि दूसरे की गलतियों पर खामोश रहा जाए। शुक्रिया।